आखिर क्यों इंडिया में एक ऐसी मान्यता है जो कहती है कि आपको अपने घर से कोई भी सफ़ेद रंग की चीज़ खा के तुरंत बाहर नहीं निकलना चाहिए, जैसे दूध हो गया या कोई सफ़ेद मिठाई, क्योंकि सफ़ेद चीज़ें नेगेटिव एनर्जीज और खासकर उन आत्माओं को जो क्रॉस रोड्स यानी चौराहों के आसपास घूम रही होती हैं उनको आपके पास खींचती हैं। और दूसरी बात, सफ़ेद रंग चांद का प्रतीक है, चांद का सिंबल है जो कि राहु को दर्शाता है। वही राहु जो हिंदू धर्म में शैतानों का राजा भी कहा जाता है और आपकी ज़िंदगी में दुख और बदनसीबी यानी बैड लक लाता है। इसलिए बड़े बुजुर्ग ऐसा कहते हैं कि आपको कभी भी सफ़ेद रंग की चीज़ खा के तुरंत घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। दिस इज़ अ फैक्ट। गुड नाइट गाइस।